हेलो, वेलकम बैक वंस अगेन। और मेरा नाम मनीष है और मैं आपका होस्ट हूँ। आज एक हम स्पेशल वीडियो कर रहे हैं। मिस्टर कार्तिक अहमदाबाद से स्पेशली आए हैं हमारे पास आज। थैंक यू सो मच कार्तिक फॉर कमिंग टू बिटकार्ट। मुझे बहुत खुशी हो रही है कि आज इन्होंने काफ़ी अच्छा एक बिल्ड बनाया है। बिल्ड कंप्लीट हो गया है और आई थिंक इनके चेहरे पे जो स्माइल है वो शो करती है कि शायद ये सेटिस्फाइड है। तो मैं इनसे 2-3 सवाल पूछना चाहूँगा गाइस। तो कार्तिक, पहली बात तो पूछना चाहूँगा कि आपको कैसे पता लगा बिटकार्ट के बारे में? इंस्टाग्राम के थ्रू मुझे मालूम चला। मैं काफी रिसर्च कर रहा था 4 मंथ से रिगार्डिंग कॉन्फ़िगरेशन एग्जैक्टली। गाइस 4 मंथ्स इज बीन ऑलरेडी। ये जो बिटकार्ट पे थे इन्होंने काफी रिसर्च करी। दैट्स रियली गुड। We have to think to make a system like this, otherwise it's quite expensive। 2 लाख से ऊपर का बिल्ड उन्होंने बनाया है कार्तिक ने। स्पेशली खुशी मुझे इस बात की हो रही कि स्पेशली आए हैं। मैंने इनको बोला कि हम बना के वहाँ भेज देंगे अहमदाबाद, और इन्होंने कहा नहीं, एक एक्सपीरियंस होगा मेरे लिए। स्पेशली यहाँ आए हैं और सुबह से हमारे साथ बैठे हुए हैं और इन्होंने वीडियो भी बनाया है यहाँ पे। तो कॉन्फ़िगरेशन जो आपको हमारे सेल्स स्टाफ ने बताई बहुत सैटिस्फैक्टरी। आप सेटिस्फाइड हैं? डेफिनेटली, क्योंकि जो कॉन्फ़िगरेशन मैंने बताई थी उसमें कुछ टेक्निकल ग्लिचेस थे, राइट, एंड इट्स वेरी टफ फॉर अस टू अंडरस्टैंड द टफ कॉन्फ़िगरेशंस, क्योंकि नेट पे से स्पेसिफिकेशंस काफी आजकल वैरायटी भी बहुत है। नॉर्मली कस्टमर बहुत कंफ्यूज हो रहा है टू अंडरस्टैंड कि बैक प्लेट किस काम की है, क्या काम है। तो वन आवर डिस्कशन वाज देयर, वी टोल्ड मी क्या क्या कैसे वर्क करेगा। देन वी फाउंड द बेस्ट। एंड ये आप थोड़ा बताएंगे कॉन्फ़िगरेशन आपने कौन से ग्राफिक का है फॉर द व्यूअर्स? वी हैव 30 RTX 3080। ओके, और 3080 गाइस। और ये i9 12th जनरेशन है हमारे पास, राइट। 16 GB अपनी रैम है, 1 TB SSD है और 2 TB की इसमें हार्ड डिस्क है, राइट। आई सी दिस वेरी नाइस लिक्विड कूलर है। ये थर्मलटेक का ARGB लिक्विड कूलर है। वेल, थर्मलटेक का ब्यूटीफुल लिक्विड कूलर आप देख रहे हैं ARGB का। And ये जो white look है, very amazing. yes, it looks very amazing. This case is from Asus. और ये white theme में बना है। I think it looks fabulous. Even जो options थे were amazing. Like he kept all those CPUs in the line. Okay. You can choose whichever you want. So very quite good variety to choose. So thank you once again, and हम एक बार फिर थैंक्स बोलना चाहेंगे पूरी टीम का, कार्तिक का एंड कार्तिक। I promise in this video any problem, आप चाहे इंडिया में कहीं भी रहें, मैं आपको वारंटी वहीं दूंगा। तो थैंक यू सो मच once again for coming to बिटकार्ट। God bless you and have a nice day.